اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید ہے آپ تمام دیکھنے والے بخیر وافیت سے ہوں گے. الحمدللہ ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ تمام لوگوں کو صغیر احمد صاحب کے آڈیو لیکچرز بہت پسند آ رہے ہیں، اور آج کا جو آڈیو لیکچر ہے وہ بھی صغیر صاحب کا 2011 نومبر کا ایک بہت ہی زبردست سا آڈیو لیکچر ہے جو کہ ہم نے آپ کے لیے منتخب کیا ہے، جس کا عنوان تھا جو نہیں ہے اس پر رونے سے بہتر ہے کہ آپ کے پاس جو ہے آپ اسے استعمال کریں. اس آڈیو لیکچر میں صغیر صاحب نے یہ بتایا ہے کہ بہت سارے لوگ اپنی زندگی صرف اس بات کی وجہ سے ضائع کر دیتے ہیں کہ ان کے پاس وسائل کی کمی ہے، یا پھر جن اشیاء کو وہ ضروری سمجھتے ہیں وہ ان کے پاس موجود نہیں ہیں. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ کے پاس جو وسائل موجود ہیں انہی کو استعمال کریں، پھر خدا تعالیٰ کی بھی برکت شامل ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اس میں مدد آ جاتی ہے، صرف آپ کو کام کرنا ہوتا ہے. صغیر احمد صاحب اس لیکچر کو نہایت ہی خوبصورت مثالوں کے ساتھ ہمیں ایکسپلین کر رہے ہیں جو کہ ہمارے آس پاس سے ہی لی گئی ہیں. کسی موقع پر وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی سے ایکسکیوزز کو نکال دیجئے. یہ ایکسکیوزز ہی تو ہیں جو کہ آپ کے پیروں کی زنجیریں بن چکے ہیں اور آپ کو آگے بڑھنے نہیں دے رہے ہیں. نشست میں موجود لوگوں کے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے صغیر احمد صاحب نے یہ بتایا کہ وہ شخص کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا جو صرف وقت کی کمی اور وسائل کا رونا ہی روتا رہتا ہے، حالانکہ رب تعالیٰ نے تو سب کو احسن زندگی سے نوازا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر بھی آپ تمام لوگوں کی زندگیوں کے لیے ایک بہترین موڑ ثابت ہوگا اگر آپ اس کو سکون اور تسلی سے سنیں گے. جن لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے ابھی تک، وہ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہمیں بتائیے کہ آپ کو یہ لیکچرز کیسے لگ رہے ہیں. تو چلتے ہیں ہمارے آڈیو لیکچر کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ صغیر احمد صاحب ہمیں کیا بہترین انداز سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں جی آگے کیا ہونے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابتدا کی ہم نے اللہ تعالیٰ کے نام سے یہ تنہا عبادت کے لائق ہے. آپ اور میں چیز کی گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری نبی اور رسول ہیں. آپ اور میں اس چیز پہ بھی کمیٹیڈ ہیں کہ علم کا ماخذ قرآن مجید اور اس تک پہنچنے کا راستہ میرے نبی کی سنت. ریولوشنز کے لیکچر چلتے چلتے پوائنٹ کے لحاظ سے آج 22 ہو گیا. الحمدللہ 21 بالکل معذرت. بہت کچھ الحمدللہ اس میں ڈیفائنڈ ہو گیا، تو اب اگلا پوائنٹ ڈھونڈنے کے لیے یا سوچنے کے لیے بہت زیادہ ورکنگ سی کرنی پڑتی ہے. ابھی جیسے جیسے الحمدللہ لیکچرز لوگ سنتے جا رہے ہیں، قرآن کے لیٹر تو بہت ہی زیادہ پسند کیے جا رہے ہیں تمام جگہوں پر، تو اکثر لوگوں کی یہ بھی آتی ہیں کال کہ اس کے لیے آپ کو ہوم ورک کتنا کرنا پڑتا ہے. تو اس میں دو فائدے ہیں الحمدللہ. پچھلے کچھ عرصے میں جب تھوڑی سی فرصت تھی تو اللہ تعالیٰ نے بہت پڑھوایا الحمدللہ، تو ایک تو وہ بہت فائدہ دے گیا، پھر اس میں ایک فائدہ یہ دے گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے نوٹ بھی کروایا، ذہن میں بھی رہ گیا. اس طرح کی بہت ساری چیزیں فائدہ دے گئیں. اب اس لیول پر ہوم ورک نہیں کرنا ہوتا، صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے کون سی چیزیں جو ہیں وہ آؤٹ آف ڈیٹ ہو گئی ہیں، کون سا ڈیٹا کوٹ کیا جا سکتا ہے، اب نہیں کیا جا سکتا، اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں. باقی اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ بس صرف سیمیٹری دینی ہوتی ہے، ارینجمنٹ کرنی ہوتی ہے. پسند کے لحاظ سے الحمدللہ کوشچنر بہت پسند کیا گیا جو ہم نے وومنس پہ ڈالا، اور رسپانس اس کا اچھا آ رہا ہے. پھر اس کے علاوہ جو ریسرچ اس کے اندر ڈلی ہوئی ہے ہماری سائٹس پر، وہ بہت پسند کی جا رہی ہے. کسی بھی ڈیٹا کو ایسا نہیں کہا جا رہا کہ وہ فیبریکیٹڈ ہے، بلکہ اس سے زیادہ اچھا ڈیٹا اور مستند ڈیٹا ہمیں دیا جا رہا ہے. لوگ ہمیں کال کر کے اپنے عینی گواہ ہونے کے طور پر وہ ڈیٹا دے رہے ہوتے ہیں، ان کے گھروں میں جو ڈیٹا موجود ہے بکس فارم میں وہ بھجوا رہے ہوتے ہیں، جو اسکین کر کے بھیج سکتے ہیں اسکین کر کے بھیج رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ بہت زیادہ سپورٹ کیا جا رہا ہے ان چیزوں پر. اس کا مطلب ہے کہ اسے بڑا مثبت لیا جا رہا ہے، چاہے وہ ورلڈ میں کسی بھی جگہ ہو.
हल्का हर लिहाज से हमारा बढ़ रहा है, उसमें रिसर्चर्स भी आ रहे हैं, उसके अंदर इस्लामिक स्कॉलर्स भी आ रहे हैं, और डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेशन के पॉइंट ऑफ व्यू के साथ भी लोग उसमें आ रहे हैं। अलहम्दुलिल्लाह, ये भी एक मुसबत चीज़ है। हमारे लिए सबसे बड़ी कामयाबी ये होगी कि जब वो अपनी ज़िंदगियों को इन पॉइंट्स में डालना शुरू करें, आ जाना, बातें कर लेना, किस्से सुना देना, ये कोई हमारा मकसद है नहीं, तो इस वजह से उस तरह टाइम भी नहीं दे पाता। अक्सर लोग अब नाराज़ होते हैं इस बात पर कि आपको कॉल करते रहते हैं तो आप कॉल अटेंड नहीं करते। उसमें 2 से 3 वजूहात हैं। एक तो ये है कि मुलाकातें अब उस रेशो से बढ़ रही हैं। फिर एक छोटी सी कबाहत इसमें ये भी है कि अगर किसी ने पहली 2-3 कॉल में अपनी जो मसले के लिए मुझे फ़ोन किया, उस मसले को उन्होंने जान मुझ के तमीज़ दी। फॉर एग्ज़ाम्पल, उनका मसला ये था कि हमें लगता है कि हमारे घर पे किसी ने जादू किया हुआ है, एक सही ना, लेस देन 1 मिनट की बात हुई। अब उस पर उन्होंने को अपने चचा, मामा, मोहल्ला, यूनिवर्सिटी की तमीज़ बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन कॉल थी, हमने उनको सुना, तमाम चीज़ें किया। तो अब उस 10 मिनट में जब मैंने उनकी कॉल को ख़त्म किया तो 35-40 मिस कॉल थी। तो देखिए, आपकी इजाफियत ने कितना ज़्यादा लोगों को टॉर्चर किया था। तो उसमें फिर ये होता है कि अगर मैं किसी की कॉल अटेंड कर रहा हूँ और ओवरलैप कॉल पे ऐसे बंदे की रिपीट हुई हुई हो, तो फिर मैं कहता हूँ कि नहीं, ये जो है इस चीज़ की, और उनका कोई डे भी ना हो करने का, जैसे सोचते हैं पहले से मैंने टाइम दिया हुआ कि शिप मुझे कर लेना आप बुध को कॉल, तो फिर अटेंड करना हमारे पे वाजिब हो जाता है, कह दिया आपका, तो इस चीज़ को भी फिर मैं करता हूँ। तो फ़ोन पर मुख्तसर बात की जाए, और वो भी ख़ास तौर पर हम जैसे लोगों को जिसके कॉल्स ओवरलैप होती चली जाती हैं, और ऐसा भी होता है, आज ही की बात है कि ICU में 2-3 लोग मौजूद थे, मेरे दूसरी कॉल्स भी आ रही थी, मैंने उन्हें भी करना था, तो जैसे ही उनकी कॉल आती थी तो मैं दूसरों को रोक देता था, मैं कहता था नहीं आप होल्ड पे रहें, मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉल आया है इस चीज़ के लिए। तो उन चीज़ों को देखते हुए इतनी बात करना और उसमें अपनी रूटीन को ज़बरदस्ती फंसाना कि नहीं है ये रूटीन शो कर रही है जादू, भाई आप लाख मुझे अपनी रूटीन बताएं, मैं आपकी रूटीन से जादू चेक नहीं करूंगा, मैं जादू अपने सखारे से चेक करूंगा, सही ना। तो उसमें इन चीज़ों को इस तरह से ज़बरदस्ती फिट करना, और अगर कभी ऐसा हो कि उसमें जादू ना आ रहा हो तो, और आप बोलें कि नहीं जी है ही है, अगर आपको इतना कॉन्फिडेंस है तो हमारी तरफ आना ही नहीं था, हमारी कॉल करने की ज़रूरत ही नहीं थी। तो इस तरह की भी कई चीज़ें ऐसी हैं कि जो लोगों की अपनी क्रिएट, जैसे दरमियान में अभी ये हुआ, अक्सर होता है लेकिन अभी 2-3 दिन पहले हुआ तो हमें भी फील हुआ। अब वो साहब पहली दफ़ा जब आए तो मैंने जिनको टाइम दिया हुआ था वो लेट थे, तो मैंने उन्हें बिठा लिया, मैंने कहा जी ऐसा है था कि टाइम देता हूँ मैं अक्सर, लेकिन वो नहीं है तो आप बैठ के अपने की बात तफसीली कर लेंगे, बात बात कर ली, उनको बता दिया जो बताना था, साथ में नंबर दे दिया उनको। अब मैंने कहा कि नेक्स्ट टाइम कॉल करके ताकि ऐसा ना हो। अब अगली दफ़ा वो बगैर कॉल के आ गए। अच्छा, मुझे कहते हैं सही आप जिनसे बात कर रहे हैं कर ले, मैं बाहर खड़ा हो जाता हूँ। मैंने कहा नहीं, इनके बाद भी मैंने टाइम दिया, उनके बाद भी मैंने टाइम दिया, सही हो कि नहीं। तो मैंने कहा वाकई मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि आप आए हुए और मैंने, तो मैंने ही आपकी आसानी के लिए किया था ना कि एक कॉल करके एक टाइम लिया जाए, तरीके का फॉलो कर लिया जाए, फिर उसमें अलहमदिल्ला जब आपको टाइम दे दिया तो उस टाइम पर किसी और को नहीं करेंगे, अगर कोई आएंगे तो उन्हें मना करेंगे अगर इमरजेंसी नहीं होगी उनकी। तो एक तरीक़ेकार है जिसकी वजह से आप चलेंगे तो इंशाल्लाह ताला आप भी आसान होंगे, हम भी आसान होंगे। पॉइंट के लिहाज से जो चीज़ समझ में आई, थोड़ा सा लंबा पॉइंट बन रहा है इस तरफ, तो उसको हम कंप्लीटली सेंटेंस फॉर्म में ही लिख लेते हैं। जो आपके पास है इस पर खेलो, जो आपके पास नहीं है इसके इंतजार में वक्त जाया ना करो। जो आपके पास है इस पर खेलो, जो आपके पास नहीं है इसके इंतजार में वक्त जाया ना करो। मैंने बहुत से लोग देखे हैं जिन्होंने अपनी पूरी पूरी जिंदगियां तबाह कर दी और उन्होंने जो उनके पास नहीं था उसके हसूल में
देखें, अच्छी चीज़ टारगेट्स हमेशा रखने चाहिए, लेकिन जो जी आपके पास मौजूद है उसको तो बहुत अच्छे वे से इस्तेमाल करें ना। आपके पास अगर डायरी नहीं है, ये मैं अपना ही पर्सनल वाक्य आपको बता रहा हूँ। एक दफ़ा इस पर जो था, यूनिवर्सिटी में एक मेरा साथी किसी जगह गया तो मुझे एक जगह कहता है, आप यहाँ बैठ के मेरा इंतज़ार कर लें, मैं आधे घंटे या घंटे तक आऊँगा। बैठ गया वहाँ पर तो सोचना शुरू कर दिया, तो कहा कि सोचते सोचते जहन में बहुत सारी चीज़ें आ रही, तो उसे नोट करें, तो ढूंढ ढूंढ के किया तो हमारे जेब पास कोई खाली सफ़ा नहीं था, उसमें पेन मौजूद था। हमने क्या किया, देखा तो जिस बस पे हम गए थे उसके दो टिकट थे हमारे पास, तो उस दोनों टिकट को मिलाकर आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि मेरी एक हफ्ते के बाद स्पीच होनी थी, मैंने उसके सारे पॉइंट उस पे लिख लिए, यानी इससे अंदाज़ा लगाएं उसको। फिर मैंने घर आके जब उसका ड्राफ्ट पूरा कंप्लीट किया तो वो 3 से 7 पेजेस पे चले गया मटेरियल। तो बजाय इसके कि मैं इंतज़ार करता कि चलो मैं इधर उधर की रौनकें देखता रहता हूँ, जब डायरी होगी तो मैं लिखूंगा, तो हो सकता है वो जो सोच आई थी वो चली गई होती। सही है, तो जो आपके पास मौजूद है आप उस पर के। आपके पास एक कैंडल है तो आप 10 कैंडल के लिए रो नहीं, आप ये कहो कि इस कैंडल को मैं किस तरह से अपने बेहतरीन मसरफ में ला सकता हूं। आपके पास बुक है, एक एवरेज ओ लेवल की किताब, और ये सारी मैं आपको टेंजिबल मिसालें दे रहा हूँ। टेंजिबल से मुराद ये मैं आपको नामों के साथ कोट करूँगा। आपके पास एक एवरेज ही ओ लेवल या ए लेवल की किताब है, आप बोलो कि मेरे पास अगर ऑक्सफोर्ड की बुक होती तो ज़्यादा अच्छा समझ में आता, आप वहीं से सोचना शुरू कर दें और आप समझें कि यही एक किताब दुनिया में मौजूद है। हाँ, कोशिश जारी रखें, लेकिन अपने पास जो वसाइल हैं उनका बेस्ट यूज़ करें। जैसे हमारे पाकिस्तान के अंदर जितने भी हमारे वसाइल हैं, अगर हम इसी को सोच के करना शुरू करते हैं तो आज हम बहुत अच्छी जगह पर खड़े हुए होते हैं। हमने उसके बजाय हमने बाहर की तरफ कर्ज़ों को देखना शुरू कर दिया, हमने दूसरे ममालिक को देखना शुरू, भाई उनके वसाइल अपने। हमारा इंटर में था एक सिलसिला कि एक कैम्ब्रिज से घराने से हमारा ताल्लुक है अल्हम्दुलिल्लाह, तो एक कोचिंग ले लेते थे, ये भी हमारे लिए समझ लें कि एक घर वाले इजाफी मेहनत करके पैसे निकालते थे कि हमारा कोचिंग बर्दाश्त किया जाए, सच्ची सी जो बात है। उसी में हमारा एक साथी थे जो 7 प्रोफेसरों से पढ़ते थे, सही हो गया ना, 7 प्रोफेसरों से अलग अलग, और उसमें मैथ के 2 प्रोफेसर थे गालिबन, इस तरह करके 7 बनते थे। उस वक्त जहन में आता था कि ये क्या, तो भाई कहा करते थे कि देखो इधर तो घूमने से पढ़ाई नहीं होती, पढ़ाई होती है मेहनत से, तजस्सुस से, ख्वाहिश से। उनकी परसेंटेज हमसे कोई 15-20% कम आई अल्हम्दुलिल्लाह। इसी में एक और मिसाल मेरे पास आ रही है, मेरे से थोड़ी सी सीनियर थी लेकिन एमसीएस में मेरी स्टूडेंट बनी थी वो, अब वो कनाडा होती है, लेक्चर्स हमारे सुनती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनके फैमिली अफोर्ड नहीं कर सकती थी तो वो घर पर ही तैयारी कर रही थी इंटर की, तो सेकेंड ईयर में उनकी जो परसेंटेज आई थी उस दौर में जिसकी पोजीशन आई थी उससे भी ज़्यादा नंबर थे, हालांकि कहीं से नहीं पढ़ा था उन्होंने माशाल्लाह। तो आपके पास जो चीज़ है, जो भी वसाइल हैं इसके लिए, उन पर खेलना आपका। आपके पास दुनिया के सबसे तेज़ रफ्तार बॉलर नहीं है, जो आपके पास बॉलर हैं पेपर दे रहे हो आप, तो उसमें हो सकता है
कि आपको उसके डायरेक्ट फार्मूलाज नहीं आते, वो कई सवाल होते हैं कि एक स्टेप में हो सकते हैं, चले नहीं आते, जो आपको आता है वो लगाते हैं। जैसे छोटी सी मिसाल देता हूँ, हमारे एक साथी थे, उनको जो था क्यूब का फार्मूला नहीं आता था, एमएससी की बात है, एमएससी मैथ। अच्छा क्यों नहीं आता था, उसकी वजह भी थी कि वो छोटी क्लासेस पढ़ाते थे, नर्सरी केजी, कहते थे उसमें पढ़ाना पड़ता नहीं, अमाउंट मिल जाता है बस, सही है इतना। और एमएससी कर रहे थे, अब वहाँ पे क्यूब ने क्या करना है, ये तो वो है जो इंटर या मैट्रिक पढ़ा रहा हो ना, उसके जहन में रहते हैं फार्मूले। तो लेकिन वही वाली बात है कि जो है उसे उन्हें यूज करना आता था। उन्होंने क्या किया, क्यूब एक चीज का निकालना था, उन्होंने उसको ब्रेक किया, स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस, स्क्वायर खोला, उसको उससे मल्टीप्लाई किया, क्यूब आ गया। बिल्कुल सही है, फिर मैं ऐसे गलत नहीं कहूंगा, जो वसाइल थे वो इस्तेमाल कर लिए, सही है ना। तो जो आपके पास वसाइल, और ये देखिए मुख्तलिफ जगहों से हम मिसालें उठाते चले जा रहे हैं आप, बल्कि याद आ गया वाले साहब की बात ना, एक दफा यहां से गए, घर वालों ने बुलाया तो वालिद साहब की तबीयत खराब, दिल पकड़ा हुआ, साफ लग रहा था कोई दिल का मसला है ऐसा, और बिस्तर से 2-2 फुट ऊपर छलांग लगा रहे थे, तावीज वगैरह करना शुरू कर दिए साथ। तो साथ में मैं सोचता रहा कि मेडिसिन अगर कोई ऐसी पड़ी भी हो ना जो फौरी कर दे तो वो भी साथ सपोर्ट हो जाएगी, लेकिन मुझे लग रहा था बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, कलर का रंग चेंज हो रहा था। अम्मी की एक मेडिसिन पड़ी हुई थी, मोनास कहते थे उसको, तो वो वेंस खोलती है, कमजोर दिल लोगों के लिए होती है, एस्कार्ट थी जो खून पतला करती है। अब मुझे याद नहीं मैंने क्या 3 टैबलेट का एक फार्मूला अल्लाह ताला ने दिमाग में डाल दिया, यानी वो अम्मी की पड़ी हुई थी, अम्मी हार्ट, अलहमदिल्ला। अच्छा, और साथ तावीज दारू कर दी कि अल्लाह करे इस चीज़ के लिए। आप यकीन करें कि 2 से 3 मिनट अल्हम्दुलिल्लाह अब्बू मेरे साथ गप मार रहे थे, बल्कि मैंने घर वालों कहा चाय बनाओ फिर मैं चाय पी करिए सामने पढ़ाने जाऊंगा, बच्चे पढ़ रहे हैं अभी से। अच्छा उसके बाद जब शाम में खाने पे हुए तो अब्बू कहते हैं कि वो क्या फार्मूला था वो बता दे ताकि मैं वो फार्मूला अपने पास देख लूँ। तो बस सिर्फ ये था कि जो मौजूदा वसाइल थे उन्हें अल्लाह ताला ने सही इस्तेमाल करवा दिया, सही है। तो ये चीज जो है ना, ये एक दफा वो थलासा बना रहे थे तो मैंने कहा रब्बू ने उतरना होता है, तो वो ज्यादा डेप्थ ज्यादा थी, मैंने बड़ी कम पड़ गई, ये क्या देखा, तो वो सफाई की थी उसने स्वीपर ने, तो वो मिट्टी पड़ी हुई थी, मिट्टी भी वही होती है, हमने बनाया माल वाल, किसी को बताया नहीं, हमने पक्का काम कर दिया इस चीज के लिहाज से। आज भी वहां माशाल्लाह आप गुजरते हैं उस पे पैर रख के, सही है। सीमेंट नहीं था, एक दफा देखा एक सूखा हुआ सीमेंट, कहीं बारिश वारी हुई थी बड़े, हमने कहा सूखा और गीला और सीमेंट सीमेंट होता है, हालांकि उसका पानी से रिएक्शन हो गया, अब उसे होना नहीं चाहिए, लेकिन हमने कहा ये इस वजह से इस्तेमाल नहीं होना चाहिए इसका, अल्लाह ने किया वो भी इस्तेमाल हो गया। फिर आप चलें इसमें मेडिसन हो गई, ये फील्ड हो गई, क्रिकेट की हमने मिसाल ले ली, हमने एजुकेशन की मिसाल ली, प्रोजेक्ट्स की मिसाल आ जाती है। अब ये ना सोचें कि यार पेपर पे आइडियल टीम बनाएं, आइडियल सारा कुछ लिखें, बुकिश बुकिश चीज़ें तो होती ही नहीं है। आप ये सोचें आपके पास वसाइल हैं भाई, वो एक एवरेज कोई प्रोजेक्ट हो, आप बोले 50 लाख होते हैं ना ये प्रोजेक्ट हो जाता, 40 लाख का प्रोजेक्ट 50 लाख में हो जाता, कौन सा कमाल था, कमाल तो ये था कि आपके पास 10 लाख थे, आप 40 लाख का प्रोजेक्ट करो, यानी कि आपके पास जो भी वसाइल हो आप उस वसाइल पे काम करो। तो अभी से अगर आप हैबिट डालेंगे, तो हमारी बात तो है ना कि जो रेवोल्यूशनरी शख्स होगा या फिर जो होगा आपका कौम होगी, वो अपने वसाइल पर खेलना जानती हो। जैसे अभी भी आपने देखा बिजली का कितना मसला है, अल्लाह कमी बेशी की माफ़ी दे, बड़ा बोल नहीं बोलते,
आप यकीन करें इन्हीं वसाइल में रहते हुए इसका सलूशन, पानी है, बिजली है, आप यानी कि जो जो मसाइल इन्होंने खड़े कर दिए हैं ना, आप उनके मसाइल बोलना शुरू करें और मैं आपको ना उनके सॉल्यूशंस की तरफ अलहमदिल्ला बोलना शुरू करें। पिछले सारे पॉइंट तो होंगे ही नहीं, तो इसी वजह से ये पॉइंट भी नहीं होगा। ये वजूहात है हमारी, करप्शन हमारी वजूहात में आ गया, सही हो गया ना। क्रिएटिविटी है नहीं है उनमें, ख्वाहिशात हमने इतनी बढ़ा ली हैं, हम दूसरों के वसाइल बाहर पर नज़र होती है हमारी, यार वो हमें दे दे तो है भाई, मांगी भी 3 रोटियां खाने से बेहतर नहीं अपने घर के अमरूद के पत्ते खा लेते हैं। अमरूदी का जायका कभी खा के देखेंगे, अमरूदी का जायका होता है सही है, और होती भी सारी इंग्रेडिएंट्स वही हैं तकरीबन से। क्या है इसमें, जो वसाइल है ना आप उन्हीं वसाइल पे करें। शायद मैंने पहले जिक्र किया था 1965 की वॉर थी ना, 67 की बात है, ईरान से एक आया जिसका नाम था ईरानी हारकुलिस, उस बंदे का नाम था। वो क्या करता था, लोहे के कड़े पहन के अपने उनके शोल्डर को दबाता था, वो कड़े तोड़ देता था, गाड़ी को खींच देता था, ट्रेन खींचता था, जो ताकत के मुजाहरे थे ना वो हारकुलिस कहता था अपने आप को, वो मुजाहरे करता था। और सबसे आखिरी ये उसने रखा था कि गांधी गार्डन का जो शेर है ना, मैं उसके साथ लड़ाई लड़ूंगा। और उसका कहना ये था, जब भी इंटरव्यू दे रहा होता है मजमे में, वो कहता था मैं ना इस शेर को ना ऐसे पकड़ के ना चीर दूंगा, इतना उसको ना कॉन्फिडेंट, और हुलिये झुलिये से भी लगता होगा, अबू बताते थे जुस्से से भी। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मना करवा दिया था कि नहीं इसमें वो है, वो होता है ना कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें खूनी फसादी हो तो गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती इसको। उसका इंटरव्यू अब्बू कहते हैं उस दौर में लिया गया था, उससे पूछा आप क्या खाते हो ना इस उसके लिए, कहते जी मैं जब बहुत छोटा था ना, 1.5 साल 2 साल या 2.5 साल का, तो मेरा बाप मर गया था, मेरी माँ दूसरे घरों में काम करती, अब वो मुझे घर अकेले छोड़ के नहीं जा सकती थी, वो मुझे साथ ले जाती थी। अब साथ ले जाती थी तो वो जब उनके खाने पकाती थी ना, तो काटती थी ना वो जो कचरा होता था, जैसे आपका ये है क्या कहते हो आप लोग, लौकी ले लो या फिर ये ले लो, वो जो साथ सैलेड में यूज करते हैं, खीरा वगैरह, खीरा हो गया या फल हो गए, उनके लिए फल अगर काटे जाए, कहते मैं उनके छिलके खाता था, क्योंकि फल तो घर वालों के होते थे ना, बकिया जो चीज़ थी वो तो घर वालों की होती थी, मैं ये चीज़ें खाता था, गोभी या तो उसकी जो चीज़ उन्होंने खाने में नहीं इस्तेमाल करी वो मैं खाता था। कहते तो गोश्त कभी कभार कोई घर वाले होते थे जिनका रात का बचा हुआ होता था ना, वो हमें देते थे, तो हम कभी कभार गोश्त वगैरह कभी खा लिया करते थे, वरना ये था कि ये वाली चीज़। और उससे कहते हैं कि ये सारा बना है जो आज आपको नज़र आ रहा है, इस चीज़ के लिहाज से सही ना, बात वही चीज़ आ गई, आपको अपने वसाइल में खेलना। 3 जोड़े हों पाक और साफ हों, आपको पता है वो एक दफा हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास जब वो आया कि एक इलाके के अमीर का केस आया कि जी ये रात में हमसे मुलाकात नहीं करते हैं, हफ्ते में एक दफा मुलाकात नहीं करते हैं, तो उसमें उन्होंने क्या कहा था कि मेरे पास एक ही जोड़ा है, वो मैं धो के लटकाता हूँ सूखने के लिए, तो तहमत मान लेता हूँ, तो मेरे को अच्छा नहीं लगता कि उसमें इनसे मुलाकात, यानी कि जो उनके वसाइल थे देखे उसी में। काफला जब गया किसी जगह फतह करने के लिए, जो खजूरें दी गई तो हिसाब से पता चला एक खजूर रोज की है, ये नहीं किया कि इधर उधर से चोरी चकारी करके बढ़ा लिया वसाइल, खजूर को आधा करते थे तालू से लगा लेते थे, आधा दिन उस खजूर पे आधी खजूर पे अगला दिन, वसाइल पे कंप्रोमाइज किया ना, सही है। बे इंतहा मिसालें, बे इंतहा मिसालें इसी के लिए, और अपनी जगह मैं मुस्तनद अल्हम्दुलिल्लाह। कोई इनकलाबी होगा तो ये हैबिट्स होंगी, जो हमारी बात हो रही है जहां पे हम 21वीं हैबिट तक आ गए हैं, ये नहीं होंगी तो वो जो कुछ भी कर लो वो चेंज भी ले आएगा माशरे, वो कौम भी होगी थोड़े अरसे बाद बिल्कुल चेंज होगी, पहले वो उसमें से शलवार कमीज में थे तो फिर शॉर्ट्स पहनने वाले होंगे, स्कर्ट्स पहनने वाली होंगी इसके लिए, लेकिन वो इनकलाब नहीं होगा, वो चेंज होगा।
चाहिए। इनकलाब के लिए इन हैबिट्स को लेना जरूरी। इन हैबिट्स को लेंगे तो अगर आप तीन जोड़ों के साथ कंप्रोमाइज कर रहे हैं तो चार पे तो आप यश ही कर रहे होंगे। एक पेन एक डायरी पे आपने पांच किताबें लिख ली, दो पेन और चार डायरियों पे तो आप इंतहा कर देंगे। एक किताब पढ़ के आपने चार चीजें याद कर दी, चार किताबों के बाद तो 10 हो जाएंगी। सही होगी ना बात इस चीज के लिहाज से। तो जितना भी हो, जो भी आपके वसाइल हो, उन वसाइल को आप ऐसे यूज करें कि जैसे नहीं आपने देखा होगा ये जो है, मालूम नहीं कि जो मैं मिसाल देने जा रहा हूँ दूसरे ममालिक में होती है नहीं होती, कि उन लोगों को समझ आएगी ये मिसाल या नहीं आएगी, लोकल मिसाल है ये गन्ने का रस निकालने वाली मशीन। आपने देखा होगा कि वो चार दफा पांच दफा छह दफा भी डाल देते हैं इसमें कि मैक्सिमम यूज करना है इसको। हमें भी अपनी स्किल्स अपने वसाइल को इस लेवल तक यूज करना है इसके लिए। और जब ये यूज होंगे ना तभी क्या होगा, आपका आउटपुट बहुत है। और फिर जैसे जैसे उसमें एक एक चीज ऐड होती चली जाएगी ना, एक मिसाल ही जहन में आ गई, यहीं के एक हमारे साथी हैं, नाम नहीं लेता, आप लोग जानते हैं उनके, मेरे साथी एमएससी कर रहे थे। अच्छा, उनके वालिद साहब का इंतकाल हुआ ना, तो मुझे पता था वालिद साहब का इंतकाल। एक दिन घर रहे, कहते हैं सगीर एक बात है अगर आपका, अच्छा मेरे से वैसे सीनियर थे लेकिन उसकी वजह, वालिद साहब की वजह से मेरे साथ पेपर दे रहे थे। मैंने क्या हुआ, कहते हैं पैसे चाहिए ना थोड़े। अच्छा, मैंने कहा जी अगर इतने हुए कि मैं दे सकता हुआ मैं दे, अगर मेरे उस्ताद के मुताबिक नहीं हुए तो फिर भाई को कहूँगा, भाई की गारंटी नहीं है, दे दिए 100 बिस्मिल्लाह, नहीं दिए तो नाराज़गी नहीं। कहते नहीं नहीं कोई ऐसी बात नहीं। उन्होंने गालिबन मुझसे 4 या 5 हज़ार रुपये मांगा, ये 97 की बात है, मैं इसके लिहाज से मेरे पास नहीं थे सच्ची सी जो बात है। तो मैंने भाई से कहा ना, उन्होंने कहा एक दिन बात कर, भाई से कहा, भाई के भाई भी जानते थे उनको, कहते हैं सही है इस चीज़ के लिए तो आप हो ना उनको दे के लिए। भाई ने देखे वे कि उन दिनों हमारी ये होती थी स्वीट का बिजनेस था तो कैश आया करता था ना, तो वो छोटे नोटों का था, कहते छोटे, मैंने कहा दे दें वो अपने यूज़ में ले आएंगे पैसे, वो आए तो मैंने कहा छोटे में, कहते दे देने का, तो 4 या 5 हज़ार गाल मैंने इससे ज़्यादा नहीं थे वो मैंने दे दिए ना। कहते मैं आपको ना 6 महीने या 8 महीने में दे दूँगा ना, मैंने कहा सही है जब आपकी गुंजाइश हो, भाई ने कहा है जब गुंजाइश हो दे दीजिएगा, आपसे कोई वो नहीं है, लड़ाई नहीं। गालिबन 1 साल के बाद ना वो मेरे पास आए और मुझे उसे 2-3 गुना ज़्यादा अमाउंट देने लगे। मैंने कहा भाई कोई ज़रूरत नहीं है, आप उतना ही कर दो, और नहीं भी करते तो कोई नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा लगा कि आप, मुझे लग रहा है आपके हुलिये से आप सेट हो गए। कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो जो जॉब कर रहे थे वो उस दौर में 50-60 हज़ार रुपये की जॉब कर रहे थे। कहते हुआ पता है क्या, मैं आपको बताता हूँ। कहते हैं इसमें से मैंने 800 रुपये में इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स किया, सही ना, इसमें 1200 रुपये में मैंने ओरेकल सीखी। इस एक एक रुपया का हिसाब सही हो गया ना। और उसके बाद फिर वो जॉब्स लेते चेंज करते, एमएससी मैथ तो थे ही थे, करते करते कहते हैं माशाल्लाह आज मैं मल्टीनेशनल के एक बहुत अच्छी पोस्ट पर हूँ और मेरी ये सैलरी खुले देते हुए कहते हैं ये सैलरी। देखिए यकीन करें उस दौर में भी लोग 4-5 हज़ार ऐसे लुटा दिया करते थे। दो होटल के टूर मारो, बल्कि मैं आपको वो भी मिसाल साथ ही देता हूँ ताकि पॉजिटिव नेगेटिव चले। मेरा एक बीएससी का स्टूडेंट था, पीआईए के किचन उसमें जॉब करता था, जब पढ़ाने लगूँ कौन सवाल करो बुक नहीं है। एक दिन मैंने उससे कहा, मैंने कहा तुम बुक क्यों नहीं खरीदते, कहता सर पैसे ही नहीं है। मैंने कहा यार बकिया सारे तो जॉब नहीं करते अपने माँ बाप से लेने, तुम्हारी तो पीआईए किचन की जॉब है। कहते कितना मिलता है, 6 या 8 हज़ार रुपये मिलता था। यार आपकी ना शादी हुई हुई है ना माँ बाप को आपके पैसों की ज़रूरत है, क्या है? कहते मैं बताता हूँ। कैसे पिछली तनख्वाह गिनवाता हूँ, 1200 रुपये की मैंने जीन्स खरीदी, सही हो गया। कहते हैं देखे ना, 800 रुपये की मैंने शर्ट खरीदी। आप यकीन करें उसने 6 से 8 हज़ार रुपये 10 दिनों में गिनवा दिए मेरे। कहते सही है बेटा, मैंने मान लिया आपकी बात। वो दिन है आज का दिन है, उस बच्चे से बीएससी नहीं हुआ क्योंकि अपने वसाइल में खेलना नहीं आया ना। सही होगी ना बात। तो
जितना ज़्यादा आप अपने वसाइल को इस्तेमाल कर सकते हो उसमें इजाफा होता जाए तो मैं दोबारा कह रहा हूँ बहुत आला बात, लेकिन जितना ज़्यादा आपको अपने वसाइल इस्तेमाल करने आएंगे उतना ज़्यादा आप इनकलाबी शख्स हैं, उतना ज़्यादा आप इनकलाबी कौम हैं। आपके सवाल मेरे जवाब। उसे क्या वजह है कि वो नहीं पहचान पा रहा? कुछ लोग हैं जैसे हमारे यहाँ कंट्री के आप जैसे कि नहीं पहचान पा उसमें रहे, देखो होता ये है ना कि हमने अपने आप को इनकलाबी बनाया ही नहीं ना। तो वो स्ट्रक्चर दूर है इंकलाबी तक पहुंच गए, उससे पहले क्या वजह है कि हम लोग पहचान नहीं पा रहे हैं, नहीं मेहनत पहचान लगती है ना भाई। देखें एक चीज़ है, एक पेन को आपने पूरे प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करना हो, आपको पता हो कि यार मैंने वाकई में पेन इस्तेमाल करना है, तो आपको इस पर सोचना पड़ेगा ना भाई। ऐसा ना हो पेन है, मैं इस पे ना वो शेर व शायरी लिखना शुरू कर दूँ, भाई मैंने शेर व शायरी नहीं लिखनी, इंक ख़राब हो जाएगी इसकी। वही इंक मैं किसी एक्सट्रैक्शन पे इस्तेमाल कर लूँ, कोई फार्मूला लिख लूँ, इस चीज़ के लिए मेहनत करनी पड़ती है ना इस चीज़ के लिए। तो हमने वो जो पिछली बातें भी हमारी, वो दरवेशी वाला पॉइंट भी अपनी जगह है कि हमने शैतान की ये वाली चीज़ ले ली, चोरी करके ज़्यादा माल बना लो, झूठ बोल के चीज़ बेच लो, करप्शन से कर लो, इससे ज़्यादा आ जाएगा, सही होगी ना इसके लिए। तो ये हम इन चुंगल में फंस गए और आज हम इस लेवल पे पहुंच गए कि इतने वसाइल हैं, यानी गोल्ड के ले लें, दूसरी धातुओं के ले लें, मछली हमारी जो है, झींगा हमारा जो है, यानी एक्स्ट्रा ऑर्डनरी चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन क्या है कि हम उन्हें इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। दूसरे आके इस्तेमाल करके 30% हमें दे के जा रहे हैं, शर्म की बात है हमारे लिए। इसमें सबसे कमजोरी का पॉइंट कैसे एडजस्ट करेंगे? देखिए हुआ यही ना कि हमने अपनी मोटरसाइकिल को बुरा समझा अगले की गाड़ी से। हालांकि देखिए आपने सदर या जॉब पर जाना है, आपको एक सवारी की जरूरत थी ना, तो है ना, वक्त दोनों बराबर ले रहे हैं, लेकिन आपने अपने मोटरसाइकिल को सही यूज नहीं किया अगले की गाड़ी देखकर। तो हमारे पास इतने ज्यादा वसाइल थे, लेकिन हमने बाहर जो तरक्की की उन्होंने कर ली है, वो उन्होंने अपने वसाइल यूज करके किया ना, उसको देखकर हमने अपने आप को एहसास से कमतरी का शिकार कर लिया। हालांकि हम अपने वसाइल को यूज करें और जो हमारा यूथ है, जो बहुत कुछ है हमारे पास अंदर, तो उन्होंने अगर 40 साल में अचीव किया है ना, तो यकीन करें आपको बुरा लगेगा, हम 8 साल में अचीव कर सकते हैं, इतना रेशो कम हो सकता है, लेकिन सोचना तो पड़ेगा ना पहले, हम उस सोच तक ही नहीं है अभी। सर कभी कभार जो है इस पे एक्सट्रीम या फिर एक्सट्रीम कहते हैं क्रिटिकल सिचुएशन, जैसे आपने पेपर वाले एग्जांपल थे एग्जाम के सिचुएशन, उसमें तो सर टाइम आपके पास कम है और आपने ज्यादा उस पे जो है वर्क करना है, उस मामले में फिर कैसे हैंडल होगी? इसके लिए पहले से आपको प्रैक्टिसिंग करनी पड़ती है, सही होगी ना, आपने पहले से चीज़ सोचनी है। जैसे वो है मेडिकल की फील्ड में, जैसे प्रोफेशन में हमने कहा था कि कई केसेस को पहले से आपने स्टडी करके रखा हुआ होना है कि अचानक अगर ये चीज़ आ जाती है तो फौरन हमें क्या करना है, सही ना। तो इसी तरह से वो सिचुएशन आपने कई दफ़ा फैब्रिकेटेड अपने ऊपर तारी करनी है, सही ना, ताकि आप वो रिस्पॉन्स, वो अपने इमोशन, वो सारी चीज़ें आप चेक कर लें। रिलेशन के लिए आपने रिलेशन तो ये बहुत ज़्यादा लगेगी, उसका पार्ट जो बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तलमी आप खामोश हैं, आपकी तरफ से क्वेश्चन नहीं आए, अच्छी बात। अभी किसी दिन इंशाल्लाह ताला हम इस चीज़ को रखेंगे कि वो इसमें ईद के बाद कोई बहुत अच्छा मौका इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें दे, तो हम इन सब को कंबाइन कर देंगे पॉइंट्स को। अभी तो बहुत ज़्यादा दिल तो ये चाह रहा है कि अब इसको वाइंड अप करूँ मैं, बजाय इसके लिए पॉइंट तो निकलते चले जाएंगे। हाँ इनकलाबी लोगों को पढ़ते जाएं, और अगर आप तारीख पढ़ना शुरू करते हैं, जैसे अभी आपने देखा फिलविदी बोलना शुरू किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह पॉइंट्स ही पॉइंट्स आते जा रहे हैं, और यकीन करें ऐसा जहन चलता चला जा रहा है, कहाँ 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 जा रहा है जहन में, एक बच्चे का आ गया।
बीएससी में जिस बच्चे की मेरी वो है पाग स्टडीज़ में रिकॉर्ड है बी कॉपीज लगाने का, उसे रात में उसके घर में फादर ने निकाल दिया था। सही हो गया ना? तो वो एक पेन पे खेला, सिर्फ एक पेन लेकर गया था, नाश्ता भी नहीं किया था उसके, और पैसे ही नहीं थे, दोस्त से पैसे लेकर वो गया। उसको उसने कितना बेहतर यूज़ किया कि आज भी नाम गूंजता है यूनिवर्सिटी में, 14 या 16 बी कॉपीज लगाई थी। और ऐसी बेइंतहा मिसालें हैं, बेइंतहा मिसालें हैं कि जिनको अगर आप देखना शुरू करें, जैसे मैंने अपने टीचर्स का बताया था जो भीख मांगने वालों के उनमें से, करेक्टर बोला भी याद होगा आपको, कई ऐसी हैं कि जैसे यकीन करें, ऐसा भी मैंने शख्स देखा है बड़े आदमियों में से, मैं उनके साथ बैठा हुआ था तो मेरे पास पार्कर था ना, तो भाई ने गिफ्ट किया हुआ था, दोनों में यूज़ किया करता था, कुछ लिखना था तो कहता सगीर पेन मैंने दिया ना, कहता नहीं सगीर ये मैं यूज़ नहीं करूँगा। मैंने कहा सर वजह इसकी यूज़ ना करने की, कहते हैं बड़ा नोट और महंगा पेन मैंने आज तक यूज़ नहीं किया, तो मैं अपनी आदत बिगाड़ना नहीं चाहता। मैंने इस बाद में उनसे कहा क्या, कहते हैं शायद तुम ना मानो इस पूरी लाइफ में जो उस दौर में बड़ा नोट चलता था, कहते मैंने अभी तक नहीं देखा, यानी कि अपने हाथों से नहीं देखा, वो ये मिसाल थी उनकी इस चीज़ के लिए, लेकिन वो एक बहुत बड़ा नाम बन चुके थे, जो भी वसाइल थे उसमें उन्होंने इस्तेमाल किया। आइंस्टाइन का कोई याद है कि को फटे हुए कोट पे कॉन्फ्रेंस बोलने गए थे, कोई ये नहीं था कि नहीं यार एक डैशी कोट नहीं होगा मैं नहीं जाऊँगा। मेरे पास कई लोग मौजूद हैं कि वो कपड़ों की वजह से कई महफिलों में नहीं गए, दो गलियां छोड़ के मेरे पास पढ़ने आते थे, गाड़ी नहीं थी पढ़ने नहीं आए, मेरे पास नमाज पढ़ने नहीं गए, लाइट नहीं थी। सही है, तो इस तरह की बेइंतहा मिसालें अगर हम चलाना शुरू कर देंगे तो बेइंतहा मिसालें हमें मिलती चली जाएंगी इस चीज के लिए आते हैं। लेकिन इंसान सुस्ती की तरफ जा रहा है, सुस्ती की तरफ जा रहा है, जैसे जैसे वसाइल हुए, हम तो कह रहे हैं ना वसाइल बढ़े हैं इस चीज के लिए, लेकिन हाँ मसाइल बढ़े हैं। इन्हीं को अगर हम ये करते जो ऑलरेडी, देखिए हमारे को पंखा नहीं था तो हमने उसके बगैर इसको यूज़ कर लेते, फिर पंखा आता तो हमें उसमें ऐड करना चाहिए था, हमने उसमें से माइनस कर लिया अपनी चीज़ों को। सही हो गया, आप यकीन करें आप सबको ब्लैंकेट लेके सोना चाहिए, आराम करके सोना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह जब सर्दी बढ़ती है सही ना, तब मैं इस चीज़ को सोचता हूँ कि कोई चादर होनी चाहिए। सही हो गया निकली, ये नहीं कि पहले से उसको करके वो अपनी उस चीज को भी कम कर लिया जाए कि जो रात में काम करने की है। तो क्या है कि एक क्रिएटिव शख्स को मेरा ख्याल से कि वसाइल पे खेलना अगर नहीं आएगा तो फिर वो इनकलाबी नहीं। इसके प्री स्टेप्स होंगे कि वो अपनी स्किल्स पहचाने से पहले कुछ एक जहन में बात आ गई फिर आपसे बता, वॉल स्ट्रीट पे उन लोगों ने जनरेटर ले लिए तो उन्होंने वो साइकिल से बिजली जनरेट करना शुरू कर दी। सही नहीं, क्या मिसाल है ये इस चीज़ के लिए, आज के दौर में ये मिसाल मौजूद है कि वो लाइट ने तंग करना शुरू किया था, डंकी पंप को हमारे कराची के लोगों ने साइकिल से जोड़ लिया। सही है ना, वसाइल भाई लाइट नहीं है, इट्स ऑल लाइट यार, अब उसी वसाइल को यूज करते हैं। तो ये वाली चीजें हैं कि अगर हम देखें तो बेइंतहा मिसालें मौजूद हैं। हाँ क्या कह रहे थे? प्री स्टेप से क्या हो गए स्किल्स अगर पहचानने से पहले देखो, अगर तुम इस पॉइंट तक आना चाहते हो तो अभी तुम्हें, ये मेरी राय है, कल अल्लाह बेहतर जानता है क्या रहा है। पिछले पॉइंट्स अगर हम कवर करते हुए हैं तो हम इंशाल्लाह ताला इन पॉइंट्स पर आ जाएंगे हम इस चीज के लिए इंशाल्लाह ताला। तो आज के लेक्चर को मुख्तसर रखते हुए इस पर ख़त्म कर लेते हैं। वैसे बहुत से लोगों को एतराज़ है जी कुरान वाला लेक्चर को आपने कंप्लीट नहीं किया, अब मौजू बहुत अच्छा था, इसको कंप्लीट करना मुनासिब नहीं था, और इन दिनों सवाल ही बहुत ज़्यादा थे जिसकी वजह से ये रहा। और अब आज वाले इसको छोटा करने का एक तो वही आपके साथ सामने था कि सवाल ही बहुत ज़्यादा थे, कॉल ज़्यादा थी, लेकिन उनके साथ साथ ये है कि पीछे बहुत ज़्यादा डेटा हो चुका है। सही है ना, तो कभी कभी ऐसे लगता है कि शायद कोई मिसाल ओवरलैप ना हो जाए, सही मज़ा नहीं आता फिर ओवरलैप मिसालों के साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो बहुत हो चुके हैं, और अगर मेरे से पूछते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह एक किताब का मटेरियल तो हो चुका है, तो अगर इसको यहाँ पे हम रोकें तो एक किताब हो सकती है ये, इंशाल्लाह दोबारा बात करेंगे।